लंग्स फ्यूल प्रोडक्ट के इंग्रेडिएंट्स खासकर लंग्स हेल्थ के लिए चुने गए हैं। आइए एक एक करके सबके फायदे समझते हैं। फेफड़ों की सेहत, तुलसी। सांस की तकलीफ, कफ और एलर्जी में मददगार, फेफड़ों को मजबूत करती है। स्टिंगिंग नेटल, सांस फूलना, अस्थमा और एलर्जी कम करने में सहायक। जिंजर, बलगम निकालता है, गले और फेफड़ों में सूजन को कम करता है। कर्क्यूमिन C3 कॉम्प्लेक्स, शरीर और फेफड़ों की सूजन कम करता है, एंटीऑक्सीडेंट है। ग्रीन टी, इम्यूनिटी और एंटीऑक्सीडेंट सपोर्ट देता है, फेफड़ों को टॉक्सिन से बचाता है। मुलेठी, गले की खराश, खांसी और सांस की समस्या को आराम देता है। मार्शमैलो, गले और ब्रोंकियल ट्यूब को कोट करता है और इरिटेशन कम करता है। जिंजर, कफ पतला करता है और आराम पहुंचाता है। तुलसी प्लस ग्रीन टी, शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ाते हैं। बायोपिरिन, बाकी इंग्रेडिएंट्स को शरीर आसानी से अवशोषित करने में मदद करता है। मुलियन, कफ निकालने में मदद करता है और फेफड़ों को साफ रखता है। पुष्कर मूल, अस्थमा, खांसी और सांस फूलने में बेहद फायदेमंद जड़ी बूटी। वसाका एक्सट्रैक्ट, सांस की नली खोलता है, ब्रोंकाइटिस और अस्थमा में उपयोगी। कुल मिलाकर एस्टोनिया 1 का लंग्स फ्यूल फेफड़ों को साफ रखता है, बलगम निकालने में मदद करता है, सांस फूलना, अस्थमा और एलर्जी कम करता है और इम्यून सिस्टम को मजबूत करता है। अगर आप स्मोकिंग करते हैं या आपको फेफड़े संबंधी कोई भी बीमारी है तो एक बार इस प्रोडक्ट का इस्तेमाल जरूर करें, क्योंकि एस्टोनिया 1 का लंग्स फ्यूल प्राकृतिक सपोर्ट आपके फेफड़ों के लिए एक उत्तम हेल्थ प्रोडक्ट है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। आज ही ऑर्डर कीजिए।